राहुल जी, मत इंतज़ार कराओ इतना हमें, कि मत इंतज़ार कराओ हमें इतना कि वक्त के फैसले पर अफसोस हो जाए। मेरी जान, कि वक्त के फैसले पर अफसोस हो जाए, क्या पता कल तुम लौट कर आओ। राहुल जी, कि क्या पता कि कल तुम लौट कर आओ और हम खामोश हो जाएं, हम खामोश हो जाएं। आई लव यू रोहित जी, आई मिस यू बहुत सारा।